आज सुबह सुबह सबसे पहले मैं आ गया अपने बर्ड्स के पास, क्योंकि काफी दिन हो गए मैंने आपको अपने बर्ड्स नहीं दिखाए। तो हमारे बर्ड्स आप देख सकते हैं काफी अच्छे हैं और कुछ ही दिनों में मैं इनको अपने टेरेस पर शिफ्ट करने वाला हूँ। तो इनकी हम सेम ऐसे ही एक कॉलोनी बनाएंगे और इनको हम टेरेस पर शिफ्ट कर देंगे और वहाँ पर उनकी अच्छे से ब्रीडिंग भी लेंगे। फिर मैं आ गया अपने गप्पीज के पास और मैंने देखा कि इनकी एक्वेरियम लाइट फ्यूज हो चुकी है। तो जल्दी से मैंने ये लाइट निकाली और आज मौसम काफी अच्छा हुआ है, तो इसे लेके मैं सीधा आ गया टेरेस पर और इसे धूप में गर्म होने के लिए रख दिया। फिर मैं आ गया नीचे और अपने गप्पीज के लिए टॉर्च की मदद से एक जुगाड़ू लाइट तैयार की। ये टॉर्च लाइट तो एकदम एक्वेरियम लाइट जैसे दिखने लगी। थोड़ी देर के बाद एक्वेरियम लाइट नीचे लाकर स्विच को लगाकर देखा तो क्या, पहले तो ये जलने लगी लेकिन बाद में अचानक से फिर से फ्यूज हो गई। खैर इनके लिए हम एक न्यू एक्वेरियम लाइट ले लेंगे। अभी के लिए अगर वीडियो अच्छे लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लेना।